अब तो मैं मगरमच्छ दिखाऊंगा, देखो बने रहे ब्लॉग में। देखो भाई कितना जबरदस्त पड़ा है, देखो वो मगरमच्छ भाई इस पानी में रहता है। देखो भाई कितना खतरनाक जानवर है भाई ये, आज तो मैंने रियल में देख लिया, दिखा रहा हूँ। देखो वो ना सर मगरमच्छ पड़ा है, देखो ये मगरमच्छ इतने बड़ा इसमें रहता है। इधर देखता हूँ भाई क्या है, अभी मैंने देखा नहीं है, अब तो मैं दिखाऊंगा। देखो बने रहेंगे ब्लॉग में यार, क्या है पर वो दिख नहीं रहा है। देखो ये गाड़ी है भाई, इससे देखो इसमें जानवरों के लिए चारा आता है, जिसमें जंगली जानवर रहते हैं। देखो अपने रहेंगे ब्लॉग में, बहुत भीड़ है। देखो इतने भी सारे लोग आए हैं भाई अपने भारत के लिए, दूसरे देश से भाई। पर यार अभी तक मुझे शेयर नहीं मिला, बेचा नहीं है, पर अब मिल गया तो बहुत अच्छी बात है, मेरे पैसे वसूल हो जाएंगे। देखो कुछ नहीं सुना यार कि नहीं आएगा, पर आने वाला, पर अभी तक नहीं आएगा तो मैं आपको दिखाऊंगा जरूर, बनी रहे। मैं आपको दिखा रहा हूँ जूम करके, थोड़ा थोड़ा दिखेगा। देखो भाई वो है, देखो वो शेर है, देखो वो आपको दिखा रहा हूँ। देखो वो भाई शेर है, देखो भाई आज मैं रियल में देख लिया। ओ भाई देखो कितना खतरनाक जानवर है, देखो आप देखते रहे भाई, बहुत खतरनाक जानवर है भाई। देखो ये तो मैंने रियल में देख लिया भाई। देखो ये दहाड़ लगा रहा है, देखो आपको दिख रहा हो थोड़ा थोड़ा यार, थोड़ा धूप पड़ रही है, कैमरा दिख नहीं रहा है साफ। देखो वो शेर है भाई, देखो इतनी ऊंची लंबी गर्दन कर रहा है, उसके लिए चारा आता है भाई इसमें। देखो चारे के लिए देख रहा है अभी। देखो आप देखो, मैं आपको दिखा रहा हूँ, दिखाने जा रहा हूँ। देखो वो भाई बने रहे, मैंने आपको शेर दिखा दिया, एक और शेर, और देखो हाथी, और कई भी जानवर दिखाऊंगा। देखो आज बहुत ही ज़्यादा भीड़ है, देखो बहुत है भाई। इस वीडियो पर अगर मेरी मिलियन में गई भाई तो भाई अच्छा रहेगा यार, थोड़ा सपोर्ट करे रहे हैं यार। देखता हूँ ये देखो सारा जंगल है, देखो ये भाई मैं थक चुका हूँ पैदल चल चल के यार, मेरे पैरों में दर्द हो रहा है। देखो भाई आज तो मेरे पैर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है यार, अगर मुझे देख नहीं पाया अभी तक। फाइनली मैं आपको हाथी दिखाने जा रहा हूँ। देखिए उस सामने मेरे हाथी दिख रहा होगा, देखो भाई कितना बड़ा हाथी है, देखो अभी बंधा हुआ है। देखो इसमें हाथी रहता है, वो सामने गुफा है, हाथी देखो सामने, देखते रहे बने रहे, फाइनली बने रहे। देखो मैं आपको हाथी दिखाऊंगा, सामने को मेरा हाथी। देखो इतनी भीड़ है भाई, इसको कोई जवाब नहीं, बहुत ज़्यादा पब्लिक आई हुई है। देखो देखो हाथी आपको थोड़ा जगह। देखो ये हाथी है इधर, और इसमें पानी पीता है ये हाथी। बने रहे मेरे ब्लॉग में। फाइनली आ रहा हूँ, बाहर निकलेंगे, बहुत पैरों में दर्द हो रहा है, मैं थक चुका हूँ। देखो अब सारे पार्क घूम चुके हैं, एक आधी जानवर बचा जो कि बुरा गया देख नहीं रही है, वो भी देख लेंगे। देखो ये हाथी का चित्र बना हुआ है, पर वो रियल भी हाल हाथी मैंने देख। हम यहाँ पे आ गए, अब बाहर निकलेंगे, आप थक चुके हैं अब, और अंदर बहुत पब्लिक आ रही है, बहुत अच्छा बना है।